اوكي، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. So we're going to talk about interesting aspects of aviation. There's some something very light, but at the same time we're also touching on some of the things that Islam teaches us and that we find aviation to help us reach those attributes that Islam wants us to adopt. So inshallah, let's do a recitation of the Holy Quran first. Just a short, little over a minute qirat, and it's good. Ramadan is there, so everybody will benefit, inshallah. Okay, alhamdulillah. So what we're going to do is really answer some of the questions and that we will consider, inshallah. Did Islam really predict that man could or would fly? Next question, who was the first man to fly into the outer space and beyond? And who was the first man flying in the history? So not outer space, but within the world. And does Islam and aviation have any relationship? And are there some interesting stories in flying to tell or relate? And surely there is. And inshallah, all these questions and much more will be answered in this session today. So your questions shall be answered, hopefully. So overview of how we are going to proceed is something like this. I'm going to give you some very brief introduction about myself, because I see at least a few students who may not be knowing me. And so some bit of bragging, bear with me, will have to be done. And of course, a little bit of historical perspective on Muslims and aviation, which will be followed by aviation that brings with it some tenets of Islam, as I talked to you a little earlier before the class started. Then Sharia compliant airlines, it's an untapped, not really untapped, but we'll talk about it, not much, but a little bit. Quranic ayats predicting aviation is interesting to note. Personal hair raising, yani iman ko taqwiyat dene wali, yani iman taza karne wali stories, I'm going to tell you from my personal experiences. And of course, finally, some recommendations to heed that you may consider, and question and answer is always welcome. So here we go. Let me talk about myself first. Wali Mughni is, of course, my name. Started my career in 1968. Rashid Minhas was my course mate. 24 years in PAF, F-86 to F-16, flew all the fighter aircraft. At that time, commanded two fighter squadrons and two flying wings. I was Top Gun, Sher Afghan Award, Sitare Basalat Award given by the President. 24 years in commercial aviation and education after I retired. Then, of course, a little bit about my educational credentials, Embry-Riddle Aeronautical University. Alhamdulillah, 4.0 GPA, followed by PhD in aviation management, worked with NASA, did a lot of research work, published some articles, which are there in the Library of Congress in the United States, alhamdulillah. Came back to Pakistan after 17 years from United States, after retiring in 1992 from Pakistan Air Force. What else? Air Academy, I was the CEO. I brought two aircraft with me from United States and opened up an Air Academy. I also commanded Sean Air, which is now KK Aviation, which closed down a few months ago. Palpa Institute of Aviation Sciences, I had led that, started that from a scratch, joined, then started IBAS and then PAF Keith,
aviation department. That's what I was taking care of. And then finally, I'll just give you the it's a repetition, really, PhD, MBA, aviation, MS, strategic studies. Also, fellow of the Royal Aeronautical Society in Sitare Busalat. So that's enough of bragging. I hope you will listen to me. So that's why this has to be there. This is what I used to be. It's difficult to sometimes recognize me, so I have put this, that's me. And of course, this was just 35 long years ago. Many of you were probably not born. Just give me 1 second, some people wanting to enter. I've clicked on it, so hopefully they will enter. All right, you know, this was a wonderful time I spent in the Air Force, and always relish, remember that, and I also enjoy talking about it. So let's go down to some history now. And in fact, what we talked about just now was history. And, you know, but we cannot live on the laurels of the past. This is something very interesting thing. President Field Marshal Ayub Khan used to say this thing, and I read his book very early as a teenager. And it said, proud legacies and treasures of the past have to be protected, but old laurels do not stay fresh unless nurtured by an urge for new achievements. I hope you you know, getting what I'm trying to say. मतलब आपकी जो पुराने आपने जो कुछ चीजें की हैं वो बहुत अच्छा है, लेकिन उसको protect भी करना चाहिए, उसको याद भी करना चाहिए. लेकिन अगर आपने कोई नई चीज आप नहीं कर रहे हैं तो उसका कोई फायदा नहीं है. New achievements must be there. So इसी के ऊपर अभी आजकल जिंदगी गुजर रही है. And this quotation is from Friends Not Masters, इनकी किताब थी, Field Marshal Ayub Khan की. So I really liked it, so I thought I'll share it with you. Now let's travel backwards through the time and let's see some bookmark events in the history of aviation. Jo bilkhusus important events, and also some of the events which are contributed by great Muslims. So fasten your seatbelts and let's take a tour. All right. So nearly all human civilizations and societies in the past have depicted flying creatures and figures in their cultural remains and artifacts. Artifacts, आपको पता है ना क्या होता है, जो remember things that are related with your culture when they make it. So जब आप मोहनजोदड़ो type civilizations को explore करते हैं और निकलते हैं तो उसमें देखते हैं कि बहुत सारी ऐसी चीजें हैं which are, you know, sort of tell you that these civilizations were also thinking about aviation. Aviation was an important thing for them, something that they dreamt about, something that they always wanted to, you know, get into and fly like birds. So, ek bada interesting ye hai. Has anybody seen this? You can turn your mic on and speak up. There's no problem on that. Anybody want? Is tarah ki koi cheez ye bade mashhoor hai ye picture? Anybody? Koi kisi ne dekha hai ye pehle? No sir. Nahi dekha. Okay. Ye hai Saqqara bird. Saqqara bird. Huh? Saqqara bird is a place in Egypt. जिस तरह हमारे पास मोहनजोदड़ो है ना, उस तरह वहां पे सकारा है, और वहां से उनको ये इस तरह की चीज excavations में से मिली. You know, excavation जब आप dig करते हैं, आपको चीजें नजर आती हैं ऐसी ऐसी पुरानी, उसमें ये इस तरह की एक bird नजर आई. So that's why they came to know that this bird was something that somebody had imagined, and look at the wings. And the only thing strange was in this thing was, iski jo tail plane hai, iska wo fin hai, bilkul machli ki tarah hai.
it is not, you know, it's not something that a normal tailplane would have, horizontal stabilizer. Sirf sirf vertical stabilizer tha, aur isko vertical stability ka zyada important tha. And this Saqqara bird was found in 1898 in Egypt, or which is and they estimated it to be 200 before, you know, BCE ka pata hai kisi ko? Anybody knows what is BCE? Huh? Koi naya lafz hai, koi aisa lafz? Jab aap ya yaad tha sir, zen se utar gaya. Zen se utar gaya, koi baat nahi, koi baat nahi. Christ for Jesus Christ. Ji ji bilkul Christ se bhi taluq hai sir. Ji ha, before common era kehte hain isko, BCE, but basically relate karte hain Christ ka ki birth se. To isme BCE aur BC, aur isko do tarike se kehte hain, BC bhi kehte hain. Jab sirf BC kehte hain to it is called before Christ, yani Christ yani Hazrat Isa alaihi salam ki paidaish se. Aur AD hai after that, which is Anno Domini, year of the Lord. Kyunki ye log Lord kehte hain na Isa alaihi salam ko, to wo year of the Lord, Anno Domini isko kehte hain. Aur ye, it is the same thing as CE. AD ki jagah CE bhi likhte hain aur BCE bhi kehte hain, BC ko. Theek hai sir? Sir, to before century bhi kehte hain na? नहीं, इसको कहते हैं बिफोर कॉमन एरा, और बीसी जो है बिफोर क्राइस्ट है, ठीक है? और ग्रेगोरियन कैलेंडर जो होता है ना, आजकल जो हम कैलेंडर इस्तेमाल करते हैं, ये ग्रेगोरियन कैलेंडर है. देयर वाज सम गाय बाय द नेम ऑफ ग्रेगोरियन हु डेवलप्ड दिस थिंग. उससे पहले एक जूलियन कैलेंडर था, ठीक है? और ये जो मैंने इसलिए लिख लिया ताकि मैं आपको बता दूं, बीसी जो है वो बिफोर क्राइस्ट है, बीसीई बिफोर कॉमन एरा, दिस इज कॉल्ड बिफोर कॉमन एरा, ठीक है? सो दिस इज अ सकारा बर्ड, मतलब इतनी उस जमाने में भी, कहने का मतलब ये है कि यू नो पीपल वर थिंकिंग अबाउट एविएशन फ्रॉम द वेरी अर्ली डेज. सो 200 बीसीई यानी बिफोर क्राइस्ट से भी 200 years before. इसकी ये कोई तस्वीर कोई जानता है? कोई बड़ा मशहूर आदमी है, लियोनार्डो डा विंची. नाउ उस जमाने में जो लोग होते थे, दे वर जनरली यू नो साइंटिस्ट भी होते थे, आर्टिस्ट भी होते थे, पोएट्स भी होते थे. सो ऑल दोज थिंग्स, एंड लियोनार्डो डा विंची ऑल्सो ड्रू अ नंबर ऑफ यू नो पिक्चर्स लाइक दिस. ये 1452 में ये पैदा हुआ था, और इसने भी लियोनार्डो डा विंची कहते हैं इसको, विंची लिखते हैं लेकिन विंची. सो इसने भी इसी तरह की बहुत सारे स्केचेस बनाए थे, विच शोड के साइंटिफिकली इंसान को और ह्यूमन बीइंग्स को हाउ टू गेट देम एयरबोर्न, ठीक है ना, हाउ टू गेट देम टू फ्लाई, ये इसके जहन में था. और इसने एक और चीज बनाई थी, उसको कहते थे ऑर्निथोप्टर. क्या था कि जिस तरह वो बर्ड्स को देखते थे ना, तो बर्ड्स फ्लैप देयर विंग्स, यू नो परों को ऊपर नीचे करते हैं, राइट? किसी का वीडियो ऑन है, उसको जरा प्लीज आप बंद कर लें. आई थिंक ये इसलिए कि अगर आप वो बैंडविड्थ इस्तेमाल करेगा ना, तो इसमें प्रॉब्लम हो सकती है. So turn your video off, please. Okay, thank you. Ornithopter. Ornithopter is a contraption, something like this. कि इंसान, इन्होंने सोचा कि भाई ये पर बनाते हैं और परों को हाथ से हिला करके उड़ेंगे तो बर्ड उड़ती है तो हम भी उड़ जाएंगे. But you know this idea didn't really work. So ornithopter, you know जिस तरह हेलीकॉप्टर है उसी तरीके से ornithopter है, but helicopter में obviously it's a totally different कॉन्सेप्ट. लेकिन ये ऑर्निथोप्टर इज जस्ट टू लेट यू नो. ये एक इम्पोर्टेंट शख्स है, इनका नाम है, ये आप लोगों ने शायद पढ़ा हो अगर आपने हिस्ट्री ऑफ एविएशन पढ़ी है, पीएफ कीट में या किसी और यूनिवर्सिटी में. अब्बास बिन फिरनासी, बहुत मशहूर
मुसलमान, अब आगे हैं हमारे मुसलमान, तो ही वॉज ही इज अगेन अ थाउजेंड इन्वेंशंस, ही वॉज अ जीनियस. ये इनकी तस्वीर थी, अब शक्ल से भी देखें बहुत सही मुसलमान लग रहे हैं. एंड ही वॉज फ्रॉम स्पेन, उस जमाने में अंदुलस कहलाता था. एंड दिस मैन दे से इज नाउ रिगार्डेड एज द फर्स्ट पायलट इन द हिस्ट्री हु एक्चुअली फ्लू. तो इनको कहते हैं पॉलीमैथ. पॉलीमैथ इज, पॉलीमैथ एक ऐसा लफ्ज है जो आजकल कम इस्तेमाल होते हैं, लेकिन पॉलीमैथ का मतलब है यू नो यू हैव मल्टीपल स्पेशलिटीज एंड यू आर एन एक्सपर्ट इन मेनी एरियाज एंड योर नॉलेज एंड योर ओवरऑल विजडम एंड एवरीथिंग इज इज रिकग्नाइज्ड बाय एवरीबडी. सो दिस वॉज द मैन 1810 एडी, ठीक है ना, एडी. और जो हमने इस तरीके से बात की थी कि बिफोर आफ्टर द डेथ, ये वो होगा, एडी कहलाएगा, ठीक है. तो ये 810 में पैदा हुए थे. अराउंड 70 इयर्स एज ही मेड अ कंट्रैप्शन जिसको बेसिकली ही गॉट अप ऑन टॉप ऑफ ऑफ अ टावर एंड देन ही जंप्ड फ्रॉम देयर एंड ही फ्लू फॉर क्वाइट सम टाइम एंड देन लैंडेड. और उनकी लैंडिंग जो थी वाज नॉट वेरी गुड बिकॉज ही फॉरगॉट इन हिज प्लान्स, ही फॉरगॉट हाउ टू वेदर टू मेक अ टेल प्लेन और नॉट. सो बर्ड्स जो हैं उनको देख करके बनाया, लेकिन टेल प्लेन नहीं बनाई इन्होंने. सो एक अमेरिकन जॉन हार्डन है, ही एंडोर्स दैट ही इज द फर्स्ट गाय. एंड उसके बाद एवरीबडी रिकग्नाइजेज दैट ही वॉज एक्चुअली द फर्स्ट गाय. Not the powered aircraft, but unpowered aircraft without any power. जो heavier than air और lighter than air की distinction है, तो ये lighter than air category में इनका जो contraption था, जो बनाया था इन्होंने, वो उड़ा है. And एक Moroccan historian है, Makari, and he says that Abbas ibn Firnas actually inspired humanity, and after that many people started thinking about aviation. So he is now regarded as one of the best you know, persons who actually, one of the most important persons jinki wajah se aerofoil design hua, aur aerofoil ki wajah se aviation actually took off. So Ibn Firnas ke naam ke upar you know, everybody, like I said, you know, even western world recognizes him. उन्होंने एक मून के ऊपर एक क्रेटर, मून के ऊपर आपने देखा होगा, मून के ऊपर बात करते हैं कि बहुत सारे क्रेटर्स बने हुए हैं. सो यू नो लॉट ऑफ मेटियोर्स कम एंड हिट द मून और वहां पे क्रेटर बन जाते हैं. सो एक क्रेटर जो कि काफी बड़ा क्रेटर है ऑन द अदर साइड ऑफ द मून, उसका नाम रखा हुआ है इन्होंने फिरनास, इब्न फिरनास. सो इन 1976, इट्स नॉट टू फार अवे, it was named after him. And of course he was also a polymath you know, andalusia kehte hain, but urdu mein andalus kehte hain. Ab aajkal wo spain ka ilaka hai, aur ye 9th century mein hua tha. And of course he devised a chain of rings also, and that is used to simulate the motions of the planets and earth. To ye na astrologer, astronomy aur ye sari cheeze har kisam ki wo science ke upar, maths and science and inventions. जिस तरह मैंने आपको पहले स्लाइड में बताया कि there were 1,000 inventions by this one person, absolutely amazing. So you know, इन्होंने इसके ऊपर काफी काम किया था, and because of that इन्होंने जो क्रेटर है उस पर बहुत सारे और दूसरे फेमस लोगों का नाम लिखा है, लेकिन इब्न फरनास का भी नाम उस पर है. There's another gentleman jinka naam also is very famous. Ye Turkey se inka taluq tha, Hizarfen Ahmed Çelebi. Ye jo C ke niche comma sa hota hai na, ye Turkish mein isko che pronounce karte hain. Because I have been in Turkey aur mujhe Turkish bhi aati hai, main fluently bol sakta hu, likh sakta hu, pad sakta hu. So Hizarfen Ahmed Çelebi, इन्होंने भी
इसमें बहुत शुरू में इस तरीके की फ्लाइट की है, और ये 1630 ऑफ कोर्स वो 1870 के लगभग उन्होंने किया था अपना अब्बास इब्ने फरनास ने, एंड देन दिस पर्सन ही डिड इट इन 1630 एडी. ये बॉस्फोरस एक यू नो ईस्ट और वेस्ट यूरोप और यूरोपियन साइड और ईस्टर्न साइड को, ये एशियन साइड को बीच में ये बॉस्फोरस एक छोटा सा वाटर बॉडी है, उसको इसने क्रॉस किया. इट्स वेरी ब्यूटीफुल इस्तांबुल में. तो दिस इज ऑल्सो अ सस्टेन्ड अनपावर्ड फ्लाइट, यानी इसमें भी कोई इंजन वगैरह नहीं था और इन्होंने फ्लाइट की थी. इसमें भी उनको काफी अवार्ड वगैरह मिला था वहां से ऑटोमन एम्पायर के जमाने में, बट देन द पर्सन हु वाज हेडिंग ही थॉट ही इज टू जीनियस एंड ही माइट डू समथिंग व्हिच मे जेपर्डाइज द कंट्रीज लीडरशिप. तो इनको अल्जीरिया भेज दिया गया जिला वतन करके ना. ही वाज एक्चुअली asked to leave and he went there, but he is still regarded as a great person with a great reputation, and he inspired generations of aviators in that part of the world and the rest of the world. So Hizarafen Ahmed Chalebi. Okay, ab hum aa jate hain Muhammad sallallahu alaihi wasallam pe, though actually जिन्होंने फिजिकली भी और स्पिरिचुअली भी मस्जिद अक्सा से लेकर के मदीना से लेकर मस्जिद अक्सा एंड देन बैक टू एंड ओवर टू हेवेंस उन्होंने ये सफर किया. वी ऑल बिलीव इन इट, अल्दो यू नो द वर्ल्ड डज नॉट एक्नॉलेज आउटसाइड द मुस्लिम वर्ल्ड, बट इट वॉज अराउंड 620 CE. CE यही है कि आपका जो अभी आजकल हम AD बात करते हैं वही 620. So you can say that in other words it was around 600 plus years after the death of the Christ, Isa alayhi salam ke baad. So Muhammad sallallahu alayhi salam is actually, if you see the timeline dekhen, so he is actually number one, both in outer space as well as flying within the country. और इसके ऊपर एक आयत भी है जिसके माने ये है, glory be to one who took his servant Prophet sallallahu alaihi wasallam by night from al Masjid al Haram al Makkah. Sorry, I used the word Madina. He went from Makkah to al Masjid al Aqsa in Quds. जो के अभी वहां पर अभी भी लोग जाते हैं और इससे मुस्तफीज होते हैं वहां पे स्पिरिचुअल एज ए स्पिरिचुअल मॉस्क हूज सराउंडिंग्स हैव वी हैव ब्लेस्ड. अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उसकी सराउंडिंग्स को हमने ब्लेस किया है टू शो हिम साइंस ऑफ आवर शो हिम सम ऑफ आवर साइंस. तो अल्लाह ताला ने अपनी सारी चीजें बताने के लिए निशानियां बताने के लिए ताकि दूसरों को आकर के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताएं ये, और उसमें आखिर में अल्लाह ताला कह रहा है कि हम सब कुछ सुनते हैं और देखते हैं. आयत रहम वाला है, सुभानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु अब हम थोड़ा सा देखते हैं कि कुरान की कुछ आयतों को स्काई प्रोटेक्शन के बारे में अल्लाह ताला ने क्या कहा. और इसमें आप देखें ओजोन लेयर अल्लाह ताला ने बनाया, द स्काई प्रोटेक्ट्स द अर्थ फ्रॉम द लीथल रेज ऑफ द सन. And if the sky did not exist, then the sun's radiation would have killed all life on earth. मतलब है जो आपकी जो अल्ट्रा वायलेट रेज होती हैं, they could be so harmful
अगर वो किसी इस फिल्टर के थ्रू ना आए तो द एंटायर यू नो ऑल लिविंग बीइंग्स विल नॉट बी एबल टू लिव. सो इट ऑल्सो एक्ट्स लाइक ए ब्लैंकेट रैप्ड अराउंड द अर्थ. और यही चीज आपको कुरान में भी मिलेगी. देखें कि ये ऑब्वियसली कुरान इतने 1400 प्लस साल पहले ये आ गया था और सब लोगों ने पढ़ा. और अब कहीं जा करके जब उसमें कहा जाता है कि भाई आपके आसमान जो है वो एक ब्लैंकेट है और आपको प्रोटेक्ट कर रहा है, अब जा करके हम ओजोन लेयर को फाइंड कर किया है, उन्होंने डिस्कवर किया है. और फिर 1903 मतलब इट्स लिटल ओवर 100 ईयर्स जब ये चार्ल्स फैब्री ने डिस्कवर किया कि भाई ये ओजोन लेयर की क्या इंपॉर्टेंस है. और अब जो सारी हम बात करते हैं ग्रीन टेक्नोलॉजी और ये वो ओजोन लेयर खराब हो रही है वगैरह वगैरह, दिस इज ऑल व्हाट इट इज. तो कुरान क्या कहते हैं, वी मेड द स्काई अ प्रोटेक्टिव सीलिंग एंड येट दे आर टर्निंग अवे फ्रॉम आवर साइंस. तो ये अल्लाह ताला की तरफ से ये भी एक निशानी है. अगर देखें आप ये कुरान स्टेटिंग अबाउट द इफेक्ट ऑफ ऑल्टीट्यूड ऑन ह्यूमन बॉडी, ये एक और आयत, मैंने चंद आयतें सुनी है, ऑफ कोर्स देयर आर मेनी मेनी आयत जो कुरान में बड़ा क्लियरली इंडिकेट करता है कि भाई साइंस बाद में कहीं जा करके वो दरियाफ्त करती है, एंड कुरान में इट्स ऑलरेडी देयर. सो दिस इज वन ऑफ द थिंग्स के जो एविएशन से ताल्लुक रखती है कि एविएशन में हमको पता है कि जैसे जैसे जहाज ऊपर जाता है उसकी प्रेशराइजेशन जरूरी है. अगर प्रेशराइजेशन नहीं होती जहाज में देन इट इज कंसिडर्ड एज अ वेरी वेरी सीरियस इमरजेंसी, बिकॉज लोग सांस नहीं ले पाएंगे. ऑक्सीजन नहीं होगी तो आप सांस, आपके सीने में सांस नहीं आएगी और आपका सीना जो है वो जकड़ने लगेगा, राइट. और यही चीज ये कुरान कह रहा है. अभी मैं इसको सुनते हैं फिर इसके तर्जुमा भी देख लेंगे. छोटी सी आयत है. ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون فمن صدق الله العظيم. तो ये इसके इसके तर्जुमा ये है, ये आयत तो ऊपर लिखी हुई है सूरह अनाम की, ये आयत नंबर 125 है. Thus whomsoever Allah wills to guide, he opens his breast for Islam. उसका अल्लाह ताला उसका सीना खोल देता है जिसको भी वो चाहता है और जिसको गाइडेंस देना चाहते हैं. एंड whomsoever he wills to let go astray, और जो गलत रास्ते पे और सीधे रास्ते से हटके जो जा रहा है उसको जाने देता है. He causes his breast to become straight and constricted, यानि उनका constricted यानि वो उसमें सांस लेने की ताकत कम हो जाती है, सांस नहीं ले पाता. ऑक्सीजन ऑब्वियसली हमको अब पता लग रहा है कि ऑक्सीजन जैसे जैसे, और फिर कहता है as if He were climbing towards the heaven, यानी जब आप ऊपर जाते हैं तो आपकी आपके सीने में हमको आज पता है कि जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाते हैं आपके एटमोसफियर में ऑक्सीजन कम होती जाती है और इंसान को सांस लेने में मुश्किल होती है. इसीलिए अगर आप माउंटेन्स पे हैं, मरी से ऊपर अगर आप जाते हैं तो मरी में भी आप जल्दी थक जाते हैं, आपकी सांस फूलने लगती है. इसकी क्या वजह है, इसलिए कि ऑक्सीजन वहां पे कम होती है. सो अल्लाह लेज एबोमिनेशन, मेरे ख्याल एबोमिनेशन कहते हैं किसी चीज किसी को नापसंद करना. अल्लाह ताला उससे नापसंद करता है जो भी शख्स अल्लाह के चीज़ों को नहीं मानता और इस्लाम से दूर हट के होता है.
सो कहने का मतलब ये है कि इससे क्या अखज किया हमने, वी नो दैट इस्लाम हैड ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट समथिंग रिगार्डिंग, जिसको हम लोग एविएशन में कहते हैं हाइपोक्सिया, यानी ऑक्सीजन कम हो जाती है. सो यू नो दीज आर द थिंग्स, ये जो दो मैंने रेड लाइट किया हुआ है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू नो कि ये दिस वॉज 1400 ईयर्स. ऐसी चीजें जो जब कोई पढ़ता है तो इसमें जाहिर है वो सोचता होगा कि भाई ये कैसे पता हुआ कि इंसान को हाइपोक्सिया हो सकता है ऊपर जाने के बाद, और उसकी ऑक्सीजन की वजह से उसका सीना तंग हो जाता है, ये सीने में सांस लेने में मुश्किल होती है. सो लैक ऑफ प्रेशराइजेशन, नाउ वी नो इट, जब एविएशन आई है कि दिस इज समथिंग दैट अल्लाह हैड ऑलरेडी टोल्ड अस. सो एट दैट टाइम प्रोबेबली लोग नहीं समझ पाते थे. दूसरी एक और चीज है, आई एम नॉट वेरी श्योर बट आई थिंक मेनी ऑफ यू वुड नॉट नो कि आयरन इज नॉट पार्ट ऑफ दिस दिस अर्थ. एंड साइंटिस्ट हैव फाउंड आउट कि जो आयरन है, लोहा, अच्छा मैंने इसलिए लिखा है कि ये एक बहुत कॉमन मिस्टेक होती है, हम इसको आयरन कहते हैं, आयरन, आई आर ओ एन कहते हैं, आयरन. आयरन जो है वो स्तरीय है, लफ्ज वही है, स्पेलिंग वही है, प्रोनंसिएशन डिफरेंट है. सो आयरन जब कहते हैं, आयरन जिस तरह मैंने लिखा है ब्रैकेट में पैरेंथेसिस में, ये आयरन कहते हैं जब ये लोहे को हम बात करते हैं. सो आयरन की हम बात कर रहे हैं, नॉट आयरन. आयरन इज आयरनिंग दी योर क्लोथ्स, इस्त्री करना. अच्छा, आयरन, आयरन इज नॉट नेचुरल टू द अर्थ, यानी इस दुनिया में बहुत सारी मादनियात, यानी बहुत सारे मेटल्स हैं और बहुत सारे डिफरेंट यू नो सॉल्ट्स हैं एंड डिफरेंट रॉक्स हैं, बट द आयरन डज नॉट रियली बिलोंग टू दिस अर्थ. इट डिड नॉट फॉर्म द अर्थ बट केम डाउन टू द अर्थ फ्रॉम द आउटर स्पेस. ठीक है, और ये क्या हुआ था कि दिस में साउंड स्ट्रेंज बट इट इज ट्रू. साइंटिस्ट हैव फाउंड दैट बिलियंस ऑफ ईयर्स अगो, बिलियंस ऑफ ईयर्स अगो, द अर्थ वॉज स्ट्रक बाई मेट्योराइट्स. मेट्योराइट्स तो आपको पता है ना, जो टूटे हुए डिफरेंट स्टार्स से और डिफरेंट चीजों से जो आते हैं, मेट्योर्स, दे आर कॉल्ड मेट्योर्स. सो यू नो साइंटिस्ट हैव एक्चुअली फाउंड दैट अर्थ डिड नॉट हैव आयरन इन देम इन एज अ मेटल इन द वर्ल्ड, एंड इट केम बिकॉज ऑफ दीज मेट्योराइट्स. एंड दीज मेट्योराइट्स वर कैरिंग आयरन फ्रॉम डिस्टेंट स्टार्स ऑब्वियसली विच हैड एक्सप्लोडेड. और ये आपकी हिस्ट्री में ये लिखा हुआ है, एंड एवरीबडी रिकग्नाइजेज दैट दिस इज द ट्रूथ. सो कुरान क्या कहते हैं, यू नो वेरी इंटरेस्टिंग. कुरान सेज वी सेंड डाउन आयरन, आयरन राइट, नॉट आयरन, वी सेंड डाउन आयरन विद इट्स ग्रेट इनहेरेंट स्ट्रेंथ एंड इट्स मेनी बेनिफिट्स फॉर ह्यूमन काइंड. अब आप देखें, आपकी जितनी भी बिल्डिंग्स वगैरह यहाँ पे सारी बन रही हैं, आप जहाँ पे रहते हैं, और कई कितनी आपकी गाड़ियाँ, आपका हवाई जहाज, यू नो लॉट ऑफ मेटल इज यूज्ड इन वन फॉर्म और द अदर. ठीक है, एंड इन मेनी प्लेसेस. सो यू नो दिस वाज सेंड डाउन विद अ ग्रेट इनहेरेंट स्ट्रेंथ, यानी सेंड डाउन का मतलब लिटरली आपके पास आया है, ये मतलब पहले से मौजूद नहीं था. ये कुरान में जब लोगों ने पढ़ा और दे मस्ट बी यू नो क्वाइट सरप्राइज कि सेंड डाउन क्या मतलब, यू नो बट नाउ वी अंडरस्टैंड. येट अनदर थिंग दैट कुरान की आयत से बड़ा क्लियरली पता चलता है. लाइक आई सेड, यू नो देयर आर सो मेनी थिंग्स बट आई हैव जस्ट पिक्ड अप अ फ्यू. ये सन का जो ऑर्बिट है, यू नो द बिलीफ दैट सन इज स्टेशनरी was widespread amongst astronomers pehle zamane mein 20th century mein, not too far away, you know, just 100 years ago people used to think ye sun hai aur ye stationary hai and the earth is revolving around it, but now it is well established fact that sun is not stationary, it is moving in an orbit around the center of the Milky Way. So Allah Taala Quran mein kya kehta hai, 21va surah hai aur ayat number 33 mein, it is he who created night and day, the sun and the moon, each floating in its orbit. Surah Yasin mein bhi isi tarike se
ये बड़ा इंटरेस्टिंग मुझे लगा, एक क्लिप मुझे मिली, ईमान क्या है. इट सेज इज लाइक एन एयरप्लेन राइट, द हायर यू गो द स्मॉलर द थिंग्स ऑन अर्थ लुक. ये बात सही है कि आप जितना ऊपर जाते जाते हैं आपको सारी चीजें बिल्कुल छोटी लगती है. तो आपका ईमान भी जितना ऊपर जाता जाएगा आपको दुनिया की जो चीजें हैं वो आपको हकीर लगने लगेंगी, बहुत छोटी लगने लगेंगी. राइट, सो दिस वॉज एन इंटरेस्टिंग सॉर्ट ऑफ कोरिलेशन. आई लाइक इट, सो आई थॉट आई विल शेयर इट विद यू. अच्छा जनाब, ये तो आप लोगों को शायद पता हो, डज एनीबडी नो शरिया कंप्लायंट एयरलाइंस कौन सी है? एनीबडी? नो सर. नहीं, नहीं आइडिया. ओके जी, नो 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 वे, फार फ्रॉम इट. एनीवे, मे बी सऊदी एयरलाइन. यस, सऊदी एयरलाइन, एटलीस्ट दे क्लेम दैट दे आर. इसमें एक रयानी एयर है विच इज नाउ आई थिंक ईदर क्लोज डाउन और अबाउट टू क्लोज. मलेशिया की थी. दिस इज अ दे एडवर्टाइज्ड एज अ शरिया कंप्लायंट हलाल एयरलाइन. इसके अलावा ब्रुनाई की अभी तक है, ब्रुनाई, रॉयल ब्रुनाई एयरलाइंस आर भी है, और फिर ईरान एयर एंड सऊदी एयरलाइंस. ये एक और भी है, इजिप्ट में शुरू हुआ है, फिरनास एयरवेज. फिरनास एयरवेज, ये जो राइट साइड पे आप पिक्चर देख रहे हैं, फिरनास एयरवेज, ये अब अब्बास इब्ने फिरनास के, जिसके बारे में हमने अभी बात की, उनके नाम पे इन्होंने ये एयरलाइन खोली है. एंड दे ऑल्सो क्लेम कि ये शरिया कंप्लायंट होगी. सो हलाल टूरिज्म वाला भी आजकल कॉन्सेप्ट चल रहा है, एंड यू नो लॉट ऑफ पीपल आर टॉकिंग अबाउट इट. बट टू बी ऑनेस्ट, आई थिंक देयर इज सम ट्रूथ टू इट डेफिनेटली, एंड बट अ लॉट ऑफ इट इज ऑल्सो मार्केटिंग गिमिक. सो वी नीड टू बी अवेयर ऑफ दिस थिंग. सो इसलिए मैंने कहा आप लोगों के साथ ये शेयर करना जरूरी है. Yeah, compliance means that they are not serving liquor on board. Yes, that is primarily, that is one. जो उनके एयर होस्टेसेस हैं वो हिजाब में होंगी. अब जिस तरह अगर आपको तस्वीर देख रहे हैं यहाँ पे रयानी एयर की, तो उसमें ये इन्होंने हिजाब पहना हुआ है एयर होस्टेसेस ने. और बाकी जी डॉक्टर साहब, सऊदी एयरलाइन के जहाजों पर एक एरिया मख्तस है फॉर ऑफरिंग प्रेयर्स ऑन ऑल वाइड बॉडीड एयरक्राफ्ट. और ऑल वाइड बॉडीड एयरक्राफ्ट दे हैव डेडिकेटेड स्पेस फॉर ऑफरिंग प्रेयर. जी हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं, दैट इज ट्रू. तो इस तरह की चीजें जो इस्लाम में एसेंशियल्स हैं वो सारी चीजें फॉलो करते हैं. बट अगेन यू नो, मैं आई वाज जस्ट थिंकिंग, अगर पाकिस्तान में ये अनाउंस किया जाए कि यू नो योर शरिया कंप्लायंट है एंड यू नो एवरीथिंग इज गोइंग टू बी हलाल, आई एम श्योर अ लॉट ऑफ पीपल विल बी इंक्लाइंड. अगर इफ देयर इज सेम प्राइस सिमिलर सर्विस, मेनी पीपल विल बी इंक्लाइंड ऑन ट्रैवलिंग एटलीस्ट ओवरसीज ऑन शरिया कंप्लायंट एयरलाइंस. यू नो, आप दूसरी एयरलाइन में जा रहे हैं और आपके साथ बैठा हुआ शख्स जो है, अगर ही इज यूजिंग एल्कोहल, लेकर पी रहा है, तो यू नो यू फील वेरी वेरी अनकंफर्टेबल. तो एनीवे, दिस इज समथिंग टू थिंक अबाउट एंड टॉक अबाउट. सो आल्सो ऑन सऊदीया देयर इज अ दुआ ए सफर मेड. जी, दे मेक दुआ ए सफर. वो तो हर एक करता है. फॉर या बट यू नीड टू अंडरस्टैंड हियर टू थिंग्स. जी, देयर इज वन दुआ व्हिच इज वेरी फेमस एंड कॉमन. Subhanallazi safar ala hadha. This is not dua-e safar. I want everybody to please pay attention to this very minute thing. That the Subhanallazi safar ala hadha wa kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. This is not dua-e safar. This is the dua Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam made when he used to board a donkey or a horse or anything when you board. So this is the dua you make when you board. While dua-e-safar is different. Okay? Allahumma rabba hadhihi da'wati at-tamma wa salati al-qa'imati Muhammadan wasilata wal fazilata
That is Dua-e-Safar, the long one. But most famous people say, which we use to board the any vehicle, that is Subhanallah. So that's what I wanted to make the difference between boarding and Dua-e-Safar. Good. Okay. Thank you, Isa. Good information. Thank you, Jazakallah Khair. All right. Aviation can instill, you know, some of the things that that Islam also, you know, emphasizes. Punctuality, for one. जब आप एविएशन में आते हैं और चाहे आप मिलिट्री एविएशन में हो या आप कमर्शियल एविएशन में, पंक्चुअलिटी इज एब्सोल्युटली एसेंशियल. बल्कि आप लोगों की असेसमेंट, जहाज कितनी देर से जाता है, कितनी देर कब लैंड करता है, कितना टाइम से करीब है, वो विद इन लिमिट्स है या नहीं है, तो ऑब्वियसली आपकी एक हैबिट बन जाती है पंक्चुअल होने की, और ये एक बहुत अच्छी हैबिट है. डिसिप्लिन ऑब्वियसली इज यू फॉलो दिस द रूल्स एंड रेगुलेशंस, बिकॉज़ एविएशन के अंदर रूल्स एंड रेगुलेशंस के ऊपर बहुत ज्यादा एम्फोसिस होता है. इसी तरह ट्रस्ट जो है वो आपको करना आता है. अगर अगर आप एविएशन के अंदर हैं तो आपको करना पड़ता है. बल्कि अगर आप ट्रस्ट नहीं करेंगे तो ऑब्वियसली यू विल नॉट बी एबल टू कंटिन्यू. बिलीफ, आपका ईमान भी ताज़ा होता है. इसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको और बताऊंगा. बट एबिलिटी टू टेक रिस्क इज ऑल्सो समथिंग विच इज रिलेटेड, डायरेक्टली रिलेटेड विथ एविएशन. यू नो, दूसरी इंडस्ट्रीज में रिस्क टेकिंग एबिलिटी और रिस्क टेकिंग की अपॉर्चुनिटीज वगैरह भी आपको नहीं मिलती. यहाँ पे आपको बहुत वक्तन फवक्तन मिलती हैं, बल्कि बहुत ज़्यादा मिलती हैं इस इंडस्ट्री में. टीम वर्क करना भी बहुत जरूरी. कोई एक आदमी नहीं कर सकता. इवन इफ इट इज अ पायलट, ही हिमसेल्फ कैन नॉट डू इट. देयर आर को-पायलट्स, देन देयर इज एयर ट्रैफिक कंट्रोलर, देयर आर रडार कंट्रोलर्स, देयर आर इंजीनियर्स, देयर आर यू नो टेक्नीशियंस, देयर आर मैनेजर्स. एवरीबॉडी हैज टू वर्क टुगेदर टू मेक इट हैपन. एंड दिस इज अ वेरी वेरी पिक्यूलियर टू द एविएशन इंडस्ट्री. और आखिर में तकवा, तकवे के बारे में थोड़ा सा मैं बात करना चाहूंगा. आई एम श्योर अजीज साहब माइट जंप इन ऑल्सो. तकवा जो है ये अगेन दिस इज समथिंग लॉट ऑफ पीपल हैव मिसकंसेप्शंस टू दिस. तकवा का रूट वर्ड है वाकया से. वाकया मींस प्रोटेक्शन. सो आप बेसिकली क्या करते हैं कि आपको, इफ यू वांट टू स्टे ऑन द राइट पाथ व्हिच इज व्हाट सिराते मुस्तकीम, राइट, सिराते मुस्तकीम, तो आपको हर वक्त अपने आप को प्रोटेक्ट करना पड़ेगा all the time from evil deeds and things that are going to make you go astray, obviously, right? यही चीज आपको एविएशन के अंदर भी आपको करनी पड़ती. You have to stay right on the dot. You have to follow what is the right thing to be done and avoid things that might be dangerous later on. Yes, SMS जो आपका safety management system and state safety programs, human factors, they all lead to this basically. And basically taqwa jo hai wo, it is God consciousness. Yani har waqt aap Allah ke bare mein aapke zehen mein hona chahiye, whatever that you, he is watching you, and you are because many people think that it is fearing God. It is, yeah, the word fear is used at many places, but it is not the fear जिस तरह आपको शेर से या सांप से डर लगे. इट इज द काइंड ऑफ फियर विच इज लाइक योर मदर टेल्स यू टू डू समथिंग, यू फियर दैट शी माइट नॉट गेट एंग्री, राइट. तो अगर आपने कोई गलत काम किया और आपकी वालदा ने आपको डांट दिया तो आपको यू नो आपको डर लगता है कि वो बुरा ना मान जाए, राइट. दैट काइंड ऑफ फियर. इट इज नॉट दैट द अदर फियर, द अदर मीनिंग ऑफ द फियर. सो तकवा इज, that's how I just want to add. The simple definition of taqwa made by ulama is that if you are passing by a place and on both sides there are horns, there are thorns, kaante hain dono taraf, raste ke dono taraf kaante hain, to aur rasta bahut tang hai aur aap wahan se guzar rahe hain, to aap apne kapdon ko bacha ke us raste se guzrenge, kahin kaanton mein na ulaj jao. So this is what it is, taqwa. आपने बड़ा अच्छा किया, protection.
You have to save yourself. Yes. And this dunya, we know that it is full of kanta and all bad days. So if you have to protect yourself, pass by, that is taqwa. And sure, not fear. Sure, not fear. Very right, very right. Alhamdulillah. Jazakallah khair. So, you know, we talked about all these points. Alhamdulillah. अब वो ईमान ताज़ा करने वाले कुछ स्टोरीज मैं आपको सुनाता हूँ जिसको एनेक्डोट्स कहते हैं. ईमान ताज़ा करने वाली एविएशन में नॉट नेसेसरली एवरीबडी विल गेट एन अपॉर्चुनिटी टू डू दैट बट ये दिस इज समथिंग दैट आई हैड एन अपॉर्चुनिटी एंड आई लाइक टू शेयर विद ऑल ऑफ यू एंड आई एम श्योर यू विल फाइंड इट वेरी इंटरेस्टिंग. यू नो बैक इन अर्ली 70s I was flying B-57s. B-57 एक बहुत peculiar जहाज था. बहुत पाकिस्तान में length wise, weight wise, it was a very big aircraft, almost 2-3 times the size of a fighter aircraft. तो उस वक्त हम लोग एक exercise करते थे कि रात के अंधेरी रातों को जा करके किसी जगह पे strike करना होता था. तो इसमें एक नेविगेटर भी होता है. दो सीट्स होती हैं इसमें. पीछे नेविगेटर बैठता है, आगे पायलट बैठता है. सो ओपीपीएस जो है ये पेशावर का कोड है और ओपीएमआर मारीपुर यानी मसरूर बेस जो आजकल आपको कराची के उस तरफ है सैंड स्पिट वगैरह की तरफ वहां पे. तो वहां पे एक जगह दी गई मुझे कि भाई आप जाएं वहां पे स्ट्राइक करें. जो मेरा ये बड़ा मुश्किल और रात के वक्त होता है तो फिर आपको क्योंकि नेविगेशन वगैरह जीपीएस वगैरह कुछ नहीं था उस वक्त तो आपको आना था. वेदर भी ठीक नहीं था तो जो मेरे नेविगेटर साहब थे वो उनकी तबीयत जरा ठीक नहीं थी तो उन्होंने कहा कि भाई मैं नहीं करूँगा. वल्लाहु आलम ठीक नहीं थी या नहीं उड़ना चाह रहे थे तो मैंने कहा कि नहीं कोई बात नहीं मैं उड़ता हूँ और मैं फ्लाई करूँगा. देयर इज नो प्रॉब्लम. सो आई टुक ऑफ. यू नो मतलब जनरली थोड़ा सा शिवलरी होता है. शिवलरीज़म होती है व्हेन यू आर यंग एंड द ब्लड इज हॉट. तो आई टुक ऑफ फ्रॉम पेशावर. अच्छा वेदर जो है बीच में बहुत ज़्यादा ख़राब होने लग गया. सो आई केप्ट क्लाइंबिंग पहाड़ियां भी बीच में बहुत ही होती हैं. तो आई क्लाइम टू समवेयर क्लोज टू 40,000 फीट. अच्छा वहां पे जाने के बाद बिल्कुल क्लाउड्स जो है वो खत्म हो गए मतलब लेकिन नीचे सारा क्लाउडेड है. आपको नीचे कुछ नहीं नजर आ रहे. सो आप नेविगेट बिल्कुल नहीं कर सक रहे हैं और सिर्फ आपको हेडिंग पे ऊपर एतबार करना था. अब हुआ ये कि एक चीज होती है जो आप लोगों को शायद पढ़ाया गया हो जो एविएशन पढ़े कि जेट स्ट्रीम राइट. Jet stream is a belt of air at high altitude that is very, very strong, somewhere close to 200 to 300 knots. अच्छा वो jet stream जो थी वो बाद में पता लगा कि वो तकरीबन मेरे जो flight path है उससे 90 degrees के लगभग वो चल रही थी. So with the result, the aircraft was drifting away. अच्छा अब now since the navigator is also not there who does all the calculations and all that. तो अब ये मैं खुद ही नेविगेट कर रहा हूँ और नीचे मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा है. एंड व्हाट हैपेंड वाज के लाइटनिंग जो थी वो नीचे भी नजर आ रही थी और लाइटनिंग ऊपर भी हो रही थी. देयर इज अ थिंग कॉल्ड सेंट एल्मोस फायर. लेट मी सी इफ आई कैन राइट इट डाउन फॉर दोज हु सेंट एल्मो. एल्मो फायर सुना है आप लोगों ने इसका सेंट एल्मो फायर के बारे में. एनीबॉडी? हाँ भाई अदील कोई ये लव्स सुना है सेंट एल्मोस फायर? नो सर नो आइडिया. नो सर नहीं सर. अच्छा सेंट एल्मो फायर एक बड़ा यूनिक फिनोमेना है और ये एविएशन के अंदर ही होता है और बिलखुसूस रात के वक्त होता है जब बहुत लाइटनिंग हो और एयर में यू नो इलेक्ट्रॉन्स यू नो इधर उधर भाग दौड़ रहे होते हैं और यू नो
the air is charged. तो उस वक्त क्या होता है कि ऐसा लगता है कि लाइटनिंग आकर के आपके ऊपर स्ट्राइक की है और आपके विंग के ऊपर या समटाइम्स आपकी कॉकपिट के ऊपर एक आग लग गई है बिल्कुल, और वो स्ट्रीक की तरह होती है और वो बड़ी खूबसूरत भी लगती है, ब्लूइश ब्लूइश येलोइश इस तरह का होता है. एंड एंड इट बेसिकली इज स्केरी ऑल्सो अगर आप पहली दफा देखें. So the wo ascent almost fire there, but it does not do any harm. But I saw this thing for the first time, but it was very scary. But since ye iske bare mein hum logon ko padhaya jata hai, so we knew ke bhai it's nothing is going to happen. Sometimes isse kuch instruments jo hain wo damage ho sakte hain because bahut sa isme electrical charge hota hai. Khair, anyway ye hua to mera thodi der ke baad radio ऑब्वियसली रेडियो अगर चला जाए तो आपके पास रेडार भी नहीं हो और रेडियो भी नहीं हो तो बहुत मुश्किल हो जाता है नेविगेशन. सो एट दैट टाइम यू नो आई रियली रियली गॉट स्केर्ड एज टू यू नो दिस इज समथिंग. तो इस वक्त जो मैं आपको ऊपर लिखा हुआ है ना ईमान ताजा होने वाली बात, तो वो उस वक्त बड़ा ईमान ताजा होता है बिकॉज यू रियली डोंट नो वेयर यू आर गोइंग. You cannot speak with anybody. You cannot see anything on the radar. You cannot physically see anything also. So obviously, in a situation like this, Allah ko insan bahut sidq dil se yaad karta hai aur phir duaen bhi mangta hai aur phir generally speaking, aapko you feel good ke afterwards ke you know you are so sincerely asking and talking to Allah. So, khair, anyway, hua ye ke there's a procedure called no radio homing system. Usme Morse code ka suna hai aap logon ne? Morse code? Yes, sir. To jis tarah Morse code hota hai na, usi tarah mic button. Sometimes transmission jo hai puri nahi ho rahi hoti hai, lekin jab aap button bajate hain to tick awaaz aati hai, right? So that jab hum karte hain to that is H, letter H, that is for homing. So मैंने वो H वाला दबाया, there was a radar के ऊपर एक somebody who picked it up and he said, he looked at me के भाई उसमें transponder से के भाई ये जहाज किधर जा रहा है, and it is going off the track and it has gone several miles away from the track. तो उसने मुझे कॉलें देनी शुरू की लेकिन मुझे कॉल सही तरीके से आ नहीं रही थी. बट अल्टीमेटली जब दुआ मांगने के बाद कुछ वो कॉलें आनी शुरू हो गई, बिकॉज यू नो जब ये सेंट एल्मोस फायर होती है तो इलेक्ट्रिकल डिस्टर्बेंस होता है, उसके बाद कई दफा क्लियर भी हो जाता है. खैर एनीवे तो उसने मुझे डायरेक्ट किया कि भाई यू नो यू नीड टू टर्न लेफ्ट ऑन टू दिस हेडिंग एंड ये वगैरह वगैरह. एंड टू कट इट शॉर्ट आई मैनेज टू गेट बैक. उसके बाद वेदर में से डिसेंड किया, करीब आने के बाद मसूर में नो रेडियो रेडियो था लेकिन बहुत ही मुश्किल से बात समझ में आ रही थी और आ रहा था. बहरहाल द थिंग वाज आई वाज ऑल स्वेट ड्रेंच्ड इन माय स्वेट. आकर के लैंड किया, लैंड करने के बाद मैंने दो रकात शुक्राने अदा किए अल्लाह से. और सो यू नो इस तरह की चीजें आपको बिलखसूस एयरफोर्स में आई एम जस्ट टेलिंग यू वन ऑफ द स्टोरीज बट देर आर मेनी टाइम्स दैट मेनी पीपल वुड कम वेरी क्लोज टू अल्लाह. उनका ईमान, हम उसको ऐसे मिशन को कहते थे ईमान ताज़ा करने वाला मिशन. सो इसी तरीके से एक और था A5 फेरी फ्रॉम चाइना. A5 भी एक फाइटर जहाज था जो कि अब मेरे ख्याल है नहीं है. ये अर्ली 80s की बात है जब नए जहाज थे, इनको एयर टेस्ट करना था चाइना में एक जगह है होतियां. तो C-130 हमारा कमर्शियल जहाज है, वो उसमें जाते हैं. उसमें जाने के बाद वहां पे जब पहुंचते हैं तो वो C-130 आपको छोड़ देता है. वो कहता है कि भाई आप वो लोग कहते मतलब हमारा मिशन ये होता है कि दूसरे दिन आप जहाजों के एयर टेस्ट करें. तकरीबन 6 जहाज वापस लाने थे तो 7 पायलट्स जाते हैं और फिर एक स्पेयर में होता है जस्ट इन केस कोई बीमार हो जाए कुछ. और फिर उसके बाद वो एयर टेस्ट करते हैं नेक्स्ट डे. हर एक अपना अपना जहाज एयर टेस्ट का अपना प्रोसीजर होता है.
और फिर उसके बाद नेक्स्ट डे आप फ्लाई करके सारे फॉर्मेशन में वापस जहाज को पाकिस्तान ले आते हैं. सो इट्स अ लॉन्ग फ्लाइट एंड इट्स अगेन यू नो K2 के पास से गुजरते हैं एंड सियाचिन आपके थोड़ा सा लेफ्ट पे रहता है वगैरह. तो काफी वो स्केरी किस्म का मिशन होता है. वो भी बड़ा अच्छा मिशन होता है, बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छा, मजेदार. बट एनीवे हुआ ये कि जब 730 छोड़ करके हमको चला गया, उसके बाद दूसरे दिन हमको एयर टेस्ट करना था. पता ये लगा कि सुबह में जब हम उठे तो वहां पे बर्फबारी हो रही है और इतनी ज्यादा बर्फबारी हुई कि पूरा रनवे वगैरह सब कुछ ब्लॉक हो गया एंड इट कंटिन्यूड टू स्नो फॉर ऑलमोस्ट 20 days, ऑलमोस्ट 20 days. और जब हम होटल में वहां पे ठहरे होते थे तो होटल से जब बाहर निकले हैं तो जो होटल का दरवाजा है वहां तक वो बर्फ जमी हुई थी. तो उसमें से सुरंग की तरह उन्होंने बना करके वो वापस निकालते थे. सो 21st 22nd डे खैर वो थोड़ा सा बर्फबारी रुक गई. खैर हम गए वहां पे एयरपोर्ट. जाने के बाद हमने सारे जहाजों को क्लियर वगैरह करवाया. हमारे साथ एयरमैन भी होते हैं, सब मिल करके जहाजों को बर्फ से हटा करके स्टार्टअप वगैरह किया. जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट वाले थे उन्होंने कहा कि भाई ये ऊपर शायद क्लियर हो, वी आर नॉट वेरी श्योर, आप लोग खुद फ्लाई करके देख लें कि क्लाउडी तो है लेकिन वेदर इट इज गोइंग टू स्नो और नॉट वी कैन नॉट से. तो मैं क्योंकि स्क्वाड्रन कमांड कर रहा था तो मैंने कहा भाई सब में पहले मैं जाता हूँ, मैं जाकर के ऊपर देखूंगा फिर देन आई विल गिव यू अ कॉल. जो लोग नीचे हैं उन सबको देन दे कैन ऑल्सो गेट एयरबॉर्न, डू द एयर टेस्ट एंड कम बैक. सो व्हेन आई गॉट एयरबॉर्न एंड आई टर्न राइट आई गॉट इनटू द क्लाउड्स. क्लाउड्स में चलता गया काफी ऊपर तक क्लाउड्स थे. देन आई ऑब्वियसली कुड नॉट डू द एयर टेस्ट. मैं नीचे आया हूँ अगेन इन क्लाउड्स इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर एंड आई सॉ दैट देर इज नो रनवे. रनवे गायब हो गया क्योंकि स्नो इतनी तेज शुरू हो गई फिर से कि रनवे नजर ही नहीं आ रहा था. सो मैंने कहा कि भाई अब कहाँ लैंड करूँ. पता ये लगा कि ऑल्टरनेट जो था विच वॉज अबाउट 200 miles अवे दैट वॉज ऑल्सो स्नोइंग एंड इट वॉज ऑल्सो under heavy snow. So obviously I could not even go there. Now I had two choices. One, either to eject or to, you know, make a crash landing somewhere. But if jo A5 jahaz hai, ye, you know, it's a high speed landing hoti hai, ke normally you cannot do a, it's not recommended ke land karein because ye, it's like a, you know, a missile. So bahut डेंजरस होता है. एनीवे सो मैंने उनको कहा कि भैया आपके पास जितने भी रनवे क्लीनर्स हैं, वो रनवे क्लीनर्स उनके बड़े उन्होंने एक इनोवेटिव तरीका इस्तेमाल किया था कि जेट इंजन को टो करते थे ट्रक के पीछे और उसको स्टार्ट करके वो जो हीट होती थी जेट इंजन की उससे रनवे से जो मेल्ट बर्फ होती थी वो मेल्ट हो जाती थी. तो मैंने कहा यार तुम्हारे पास जितने भी हैं, आई टोल्ड देम के एयर ट्रैफिक कंट्रोल को भाई लगा दो इसके ऊपर बिकॉज आई कैन नॉट सी द रनवे, आई विल नॉट बी एबल टू लैंड. खैर उन्होंने लगाया, वो निकाल के एक तरफ से दूसरे कोने तक जब तक जाते फिर बर्फ आ जाती तो फिर नहीं नजर आता. खैर इट केप्ट हैपनिंग एंड देन यू नो माई फ्यूल वॉज ऑल्सो बर्निंग डाउन टू जीरो. सो आई सेड यू नो देयर इज नो चॉइस, क्लियर एवरीथिंग, आई हैव टू लैंड बैक. अच्छा बिल्कुल मेरी तकरीबन रेड लाइट आ गई थी जो आपकी फ्यूल की होती है और वार्निंग भी आ रही थी एंड ऑल दैट. सो जो कुछ भी थोड़ा बहुत मुझे नजर आ रहा था निशान, मैंने कहा इसी के ऊपर मैं लैंड करता हूँ, जो कुछ भी देखा जाएगा. खैर आई केम इन अगेन यू नो ईमान ताजा वाली बात कि मेरे दिमाग में ये नहीं था कि मैं क्रैश कर जाऊंगा या मुझे कुछ हो जाएगा या मैं, मेरे दिमाग में ये था कि अगर मैं इजेक्ट कर जाऊंगा तो लोग क्या कहेंगे, ये चाइनीज कहेंगे कितना बेवकूफ तुम्हारा स्क्वाड्रन कमांडर है, इस वेदर में जाने की क्या जरूरत थी. विदाउट रियलाइजिंग कि 20 डेज जब आप यू नो दो जोड़े ज्यादा से ज्यादा हम लेकर के आते हैं क्योंकि एक दिन से ज्यादा रहना नहीं होता है वहां पे. तो इसको एयरफोर्स में कहते हैं होमिटाइटिस एविएशन वाले भी
कि आप घर जाने के लिए आपको ज्यादा वो परेशानी होती है. तो खैर मेरा ये था कि यू नो समहाउ और द अदर आई शुड नॉट लेट पाकिस्तान डाउन एंड पीपल शुड नॉट से द चाइनीज एंड ऑफ कोर्स देयर विल बी अ लॉट ऑफ लॉस फाइनेंशियल आल्सो जस्ट इन केस आई इजेक्ट ऑल्दो इजेक्शन वाज समथिंग दैट आई प्रोबेबली शुड हैव डन बट एनीवे अल्हम्दुलिल्लाह आई टुक माय चांसेस एंड आई लैंडेड. अच्छा लैंड किया हूँ अंदाजे से तो वो लकीली रनवे के ही ऊपर लैंड किया जिस जो छोटा मोटा निशान नजर आ रहा था. और उसके बाद मजे की बात यह कि लैंड करने से बिफोर आई कुड क्लियर इंजन का फ्यूल खत्म हो गया एंड इट स्विच्ड ऑफ बिकॉज ऑफ फ्यूल स्टार्वेशन. तो यू नो यू कैन इमेजिन एक मिनट पहले अगर ये हो जाता तो आई वुड हैव बीन इन द एयर एंड वुड हैव कम डाउन लाइक अ फॉलिंग स्टोन. एनीवे सो दिस वाज आल्सो ईमान ताजा करने वाला एक स्टोरी थी. लास्ट स्टोरी वी आर लिटिल अहेड ऑफ टाइम आई मीन टाइम से हम आगे निकल गए. सुनाओ या छोड़ दूं? सर सुनाओ सुनाओ सर सर सुना दूं सर. ओके ओके सर गो अहेड. ओके ऑलराइट. सो ये है जनाब ये आप लोगों ने सुना होगा कि सियाचिन में बहुत ज्यादा कारगिल और उधर जब पाकिस्तान का और उसका बहुत सीरियस किस्म का सिचुएशन डेवलप हो रही थी तो उस वक्त हमको रिकॉनिसेंस करना होता था कि उधर एनिमी की यानी उस तरफ अक्रॉस द बोर्ड अक्रॉस द बॉर्डर्स वहाँ पे क्या उन लोगों की डेवलपमेंट है कितने लोग आए हैं कितने टैंक्स हैं उनके कितने कितने उनके यू नो यूनिट्स हैं किधर किधर डिप्लॉयड हैं. तो रिकॉनिसेंस मिराज के ऊपर रिकॉनिसेंस होती थी और F-16 का कवर होता था. तो क्योंकि मैं लीड कर रहा था तो मुझे मैं F-16 में था और चार मिराजेस और चार F-16s ये हमारी फॉर्मेशन थी काफी और क्योंकि F-16 कवर करती है जस्ट इन केस अगर एनिमी एयरक्राफ्ट आ जाता है तो उसको टैकल करने के लिए मिराजेस जो है अपना रिकॉनिसेंस यानी बेसिकली फोटोग्राफी मिशन होती है तो वो सारे एरिया की वो फोटोग्राफी करके वो लेकर के आते हैं. तो हम जा रहे थे तो तकरीबन 30 miles इनसाइड दी टेरिटरी था और यानी ऑब्वियसली वहाँ पे एनिमी रेडार्स भी हैं लेकिन हिली टेरेन पे रेडार की इतनी ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं होती इसलिए कि रेडार्स जो हैं वो लाइन ऑफ साइट होती हैं यानी अगर आप हिल के पीछे हो या वैलीज में हो तो नहीं नज़र आते. तो हम ऑब्वियसली वैलीज पे जा रहे थे. वैलीज भी 20,000-21,000 फीट इतनी इतने ऊपर वैलीज हैं वहाँ पे बहुत ऑब्वियसली ऊंची जगह है. तो जब हम वैलीज में जा रहे थे जब उनके एरिया में पहुंचे तो वहां पर एक जहाज नजर आया AN-12. तो मैंने सोचा कि यार इसको खड़का देते हैं. फिर मैंने सोचा अगर हमने इसको मार दिया तो जंग शुरू हो जाएगी और दूसरा ये कि हमारा मिशन भी नहीं होगा पूरा. तो मैंने कहा वैसे भी ये सिटिंग डक है कोई मज़ा नहीं आएगा अगर कोई फाइटर्स होते तो फिर हम इनको चैलेंज भी करते और उनसे लड़ाई भी करते हैं. खैर एनीवे उनको स्किप कर दिया मैंने. स्प्लिट सेकंड डिसीजन था मेरे साथ जो दूसरे थे वो भी उनका भी बड़ा दिल कर रहा था मेरा भी बड़ा दिल कर रहा था लेकिन अपने आप को बर्दाश्त किया और उस टारगेट को छोड़ करके हमने अपना मिशन पूरा करने के लिए आगे बढ़ गए और पूरा फ्लाई किया पूरा बड़ा सक्सेसफुल मिशन था. खैर इंडियंस ने ऑब्वियसली उस पायलट ने जिसने हमको देखा इतने जहाज आ रहे हैं फाइटर्स F-16 और मिराजेस वो तो बहुत घबराया और ऑब्वियसली उसने जाकर के अपने लोगों को बताया होगा बाद में. तो खैर मिशन कंप्लीट हो गया वापस आ गए. दूसरे दिन उनकी तरफ से क्योंकि श्रीनगर से भी रेडियो मॉनिटर करते थे और उनके अखबारात वगैरह भी मॉनिटर करते थे तो वहां से पता लगा कि उन्होंने कहा कि भाई पाकिस्तानियों ने हमारे बॉर्डर वायलेशन की है और इतने जहाज आ गए थे और हमारे एक ट्रांसपोर्ट जहाज को उन्होंने डराया क्योंकि हम बहुत करीब से गुजरे थे उसके तो ऑब्वियसली बहुत स्केर्ड था कि मुझे मार देंगे. तो खैर वो उन्होंने स्टेटमेंट दी और उसके दूसरे दिन हमारे फॉरेन ऑफिस ने एक स्टेटमेंट दी कि जनाब आप लोगों का दिमाग खराब है हम लोग क्यों आपको हेलुसिनेशंस हो रहे थे उस पायलट को कहें
कि हम लोग क्या करेंगे उतना 30 मील अंदर जाकर के. सो दे मेड अ काउंटर स्टेटमेंट ऑन दैट. सो अल्हम्दुलिल्लाह यू नो दैट वाज अ वेरी एक्साइटिंग थिंग. आई थॉट आई विल शेयर इट विद यू. सो ये था. तो मेरे फाइनल रिकमेंडेशंस कुछ हैं बिफोर वी एंड. मैं जिस तरह हर वक्त कहता हूं कि लेट्स एविएशनाइज पाकिस्तान. जी साहब. जी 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 बोलिए. हमजा खान ने हैंड रेस किया हुआ है. ओके हमजा. हमजा खान जी पूछ सकते हैं आप कोई सवाल? नो सर, वो आपने मेरा बाद में क्वेश्चन क्लियर कर दिया था पर मुझे अच्छा, याद नहीं रहा कि रिमूव करना. ओके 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 नो प्रॉब्लम जी सर. तो मैं कहता हूं और आप लोगों को भी कहता हूं कि एविएशनाइज पाकिस्तान. ठीक है, इसकी क्या वजह है? इसलिए कि दिस विल चेंज अवर सोशियो इकोनॉमिक फाइबर ऑफ आवर कंट्री. ठीक है, सोशियो इकोनॉमिक दोनों चीजें, क्योंकि मोर एविएशन वुड लीड टू बेटर इकोनॉमी. ठीक है, एंड मोर एविएशन वुड मीन मोर बेटर प्रोफेशनल्स एंड होपफुली बेटर ह्यूमन बीइंग्स. सो यू नो एविएशन डज अ लॉट ऑफ गुड लाइक आई टोल्ड यू एंड आई एम अ टेस्टिमनी टू दिस. अवेयरनेस फॉलोड बाय एजुकेशन इज द वे टू गो. अवेयरनेस आप लोगों को सबको बताना चाहिए कि यार ये एविएशन से क्या कुछ इस मुल्क को फायदा हो सकता है, बोथ एज इंडिविजुअल्स, एज अ सोसाइटी, एज अ नेशन, एज द एविएशन इंडस्ट्री. तो ये पूरी सारी चीजें जो है हमको पॉजिटिविटी की तरफ ले जाएंगे इंशाल्लाह. सो दैट्स ऑल. थैंक यू वेरी मच. जजाकल्ला. बट आई विल बी हैप्पी टू आंसर एनी क्वेश्चंस दैट यू मे हैव. जी डॉक्टर साहब, अगले जुम्मे का खुतबा हमारी मस्जिद में दीजिएगा. वंडरफुल, माशाल्लाह माशाल्लाह, वेल डन, वेरी ग्रेट लेक्चर माशाल्लाह. हाँ भाई बोलिए कोई सवालात. उस्मान, अब्दुल्ला, अदील, यूसुफ, क्यों भाई? देखो बच्चों, सवाल करना, आस्किंग क्वेश्चन इज द बेस्ट वे ऑफ लर्निंग. और कुछ मैं कमेंट्स पढ़ रहा हूँ आप लोगों के. हेलो डॉक्टर. ओके दैट्स इट. So thank you very much. Hello doctor. Assalamualaikum sir. जी वालेकुम सलाम. पूछिए. सर अदील बात कर रहा हूँ. जी जी. अच्छा सर, वो जो आपने शरिया कंप्लायंस एयरलाइंस के जो कॉन्सेप्ट आप कह रहे थे, तो उसमें मतलब बेसिकली मतलब मींस द एयरलाइंस का मतलब फाइनेंसिंग भी इन्वॉल्व होती है या फिर उसको उसमें दूसरी चीजें भी होती है? मतलब हमारी पी आई है, बाकी एयरलाइंस है, वो ऑन बोर्ड लिखकर सर्व नहीं करती. बाकी एयरलाइंस मतलब मिडिल ईस्ट में काफी सारी एयरलाइंस है जो सर्व करती हूँ. मतलब मेरी एक फीडबैक पैसेंजर से मिली कि जी हम जो है पी आई ए पे, इवन दो वो बुरी है, सब कुछ है, सब कुछ प्रॉब्लम है, लेकिन ये लॉन्ग हॉल फ्लाइट्स पे वी प्रेफर पी आई ए बिकॉज उस पर ये है कि जी फैमिली के साथ ट्रेवल करते हैं और उस पर जो है ये चीजें नहीं होती, क्योंकि अदर एयरलाइंस पे होता है लिकर सब होती है, राउडी पैसेंजर्स हो जाते हैं और मतलब मसाले शुरू होते हैं. yes. तो इस चीज में मतलब ये है कि मतलब हमारी एविएशन अल्हम्दुलिल्लाह अभी ग्रो कर रही है, इसमें काफी बेहतर अल्हम्दुलिल्लाह जी. और रिसेंटली आपने देखा होगा सिरीन एयर का रिसेंटली कुछ सिस्टम मेंटेनेंस वर्क चल रहा था, लेकिन बात यह है कि जब एविएशन में कुछ चीज का आपके प्लानिंग ना हो, मतलब अभी सारे सिनेरियो मैंने फ्लाइट्स कैंसिल की और इन्होंने मतलब ये कि बैकअप प्लान जो था इनके पास नहीं था सच, कि अगर सिस्टम मेंटेनेंस होता है या सिस्टम डाउन हो जाता है तो ये कि मैनुअल की तरफ आई डोंट थिंक सो कि इनकी कोई इस तरह से प्लानिंग थी जाने की. तो इस चीज पे थोड़ा सा हमारी एविएशन को फोकस करना चाहिए. नहीं नहीं एब्सोल्युटली. जब जेरीज में था, जेरीज ननाटा कराची में,
तो लाइक वंस इन अ मंथ और ट्वाइस इन अ मंथ वी यूज टू प्रैक्टिस मैनुअल फ्लाइट्स, मतलब सिस्टम के होने के बावजूद हम एक एयरक्राफ्ट आ रहा है उसके रजिस्ट्रेशन देख के सीट्स लेके उसको हम प्रैक्टिस करते थे। तो जी हमारी जो है ना एविएशन जो इंडस्ट्री में ये चीज़ें लैक करती हैं कि हमारे पास कोई बैकअप प्लान या कोई प्लान बी नहीं है। ठीक है तो जैसे ये मैंने अडॉप्ट करना था। ओके ओके थैंक यू जी सर। हमजा हियर। यस हमजा। व्हाट इज सर, इज देयर इज इट कंपलसरी टू ऑन एवरी लेक्चर यू हैव टू रीसबमिट द रजिस्ट्रेशन लिंक? नहीं नहीं हर लेक्चर का अलग अलग वो है। बेसिकली इसका मकसद क्या है कि हम एक डेटाबेस भी मेंटेन कर रहे हैं और जब हम सर्टिफिकेशन देंगे हम उनको सर्टिफिकेशन ऑफ अटेंडेंस देना चाह रहे हैं जिन लोगों ने अटेंड किए हैं। सो दैट इज द रीजन व्हाई वी वांट टू कीप दैट रिकॉर्ड। सो ऑब्वियसली कोई अगर ना अटेंड करे और कोई किसी को समबडी मे अटेंड एंड ही मे नॉट बी इंटरेस्टेड तो ऑब्वियसली उनके लिए हम सर्टिफिकेट के ऊपर टाइम नहीं लगाएंगे। एक्चुअली सर आज मुझसे ना थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, मैं एक्चुअली ड्राइव कर रहा था तो ड्राइव के दौरान ही मैंने वाइल्ड ड्राइविंग जो है ना सारा लेक्चर सुना है और okay. वो जो लेक्चर टू का लिंक था ना उसको मैं वो जो सबमिशन है ना जिसपे आपका ईमेल आईडी और नेम है वो करना मैं भूल गया। नो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम, आप वो बाद में जाकर के आप उसमें कर दीजिए, टाइम आ जाएगा बट वी आई विल रिमेम्बर दैट यू विल, अगर आपने ये तीनों अटेंड कर लिए तो इंशाल्लाह यू विल गेट योर सर्टिफिकेट ऑफ अटेंडेंस। सर द थर्ड वन इज ऑन ट्यूसडे। जी सर जी जी ट्यूजडे। हाँ ट्यूजडे को है नेक्स्ट आपका जो लेक्चर होगा, लास्ट वन फॉर द सर्टिफिकेट इज ऑन ट्यूजडे। ठीक है सर, लेक्चर लेक्चर मिस हो गया है तो मुझे सर्टिफिकेट मिलेगा? कौन सा लेक्चर मिस हो गया आपका? सर जो अभी मैंने सही है 25 वाला मैंने सर अटेंड किया, इससे पहले वाला मैं सर मिस हो गया था। हाँ कोई बात नहीं, उसका दैट इज नॉट कंसिडर्ड इन दिस सर्टिफिकेट। ये सर्टिफिकेशन जो है ये तीन तीन जो हमारे अभी हमने अनाउंस किए उसके लिए है और ये सारे एविएशन रिलेटेड हैं। वो सर एक्सक्यूज मी सर, हमजा हियर, द नेक्स्ट लेक्चर ऑन ट्यूसडे विल बी एयरलाइंस मैनेजमेंट एंड एविएशन लैंग्वेज। दैट्स करेक्ट दैट्स करेक्ट। और दिस अ वेरी इंपॉर्टेंट वेरी गुड लेक्चर, यू विल इंशाल्लाह आई विल बी देयर इंशाल्लाह ऑन टाइम। ओके गुड शाबाश। उसके अलावा एक और है हमारा 29th को क्रिप्टो करेंसी पे, क्रिप्टो करेंसी विच इज अ हॉट टॉपिक। उसके बारे में बहुत सारे लोगों को नहीं पता, मुझे भी बहुत कम पता है, तो वो भी आप लोग जरूर अटेंड कीजिएगा वो 29th को इंशाल्लाह। ऑलराइट थैंक यू वेरी मच, आई विल स्टॉप द रिकॉर्डिंग नाउ। ओके सर, हैव अ नाइस डे। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू वेरी मच, जज़ाकअल्लाह। आई हैव वन क्वेश्चन। अल्लाह हाफिज़ एवरीबॉडी।